होउछंती सबुठु अधिक बेकारी आसिला सांघातिक रिपोर्ट। बेकारी रे ओडिशा नंबर 1 भारत रे कला रेकर्ड। चाकरी करबाकू पंजीकरण करिसंती 12 लाख, चाकरी पाइछंती मात्र 8000। सोई पडिछंती ओडिया पुओ, केबे उठिबे काहाकू भी जणा नाही। दिने सुनार राज्य कुहा जाउथिबा ओडिशा आज पितल रे परिणत होई गलानी। दिने देश विदेश को वाणिज्य करने जाई जो माटी रे साधव पुओ माने जहाज जहाज सुना रूपा बोही आनी ए राज्य को धनशाली करथिले, सेही राज्यर युवक माने आज बेकार होई बसिछंती। एमिति बेकारी जे एका बळे रेकॉर्ड करिछंती, जहा एबे ओडिशा पई लज्जा आनी दैछि। सूचना मिलिछि जे सर्वभारतीय स्तरठू ओडिशार बेकारी हार अधिक अछि। सहरांचल रे स्थिति आहुरी संगीन रहिछि। सर्वभारतीय स्तर में बेकारी हार 3.2% थिबा बेले ओडिशा रे बेकारी हार 3.9% रहिछि, जहा ओडिशा पई चिंता बढ़ाई दैछि। सारा देश रे ओडिशा बेकारी हार तालिका रे 21तम स्थान रे रहिछि। राज्यर ग्रामांचल रे बेकारी हार 3.6% थिबा बेले सहरांचल रे ही हार 6.2% रहिछि। तेणु ओडिशार गाँ गंडारे आ सहर मानकरे एबे बेकारी माने जहाकू जेते 2017-18 रु 2022-23 पर्यंत सर्वभारतीय स्तर में ओडिशार बेकारी हार स्थिति संपर्क में काली विधानसभा रे सूचना दैछंती दक्षता विकास और वैषयिक शिक्षा मंत्री संपद स्वयं। वर्तमान सुधा 11,04,237 जन युवक युवती नाम पंजीकरण करा जायथिबा बेले सेथि मध्यरु मात्र 8,401 जन गत 10 वर्ष रे नियुक्ति पाइछंती बोली कहिथिले मंत्री। तेणु 11 लाख कोठी आ 8,000 कोठी बोली लोके आलोचना करुछंती। तेबे आगको ओडिशार बेकारी समस्या दूर करने को सरकार बड़ पदक्षेप नेबे बोली आशा करा जाउछि। ब्यूरो रिपोर्ट, एटीवी ओडिशा लाइव।